महाराष्ट्र भाजपा कोर गटाची बैठक काल नवी दिल्लीत भाजपा नेते अमित शहा यांच्या अध्यक्षतेखाली भाजपा मुख्यालयात झाली पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा यांच्यासह महाराष्ट्राचे विधानसभा निवडणूक प्रभारी भूपेंद्र यादव आणि अश्विनी वैष्णव या बैठकीला उपस्थित होते नुकत्याच झालेल्या लोकसभा निवडणुकांचे निकाल आणि आगामी विधानसभा निवडणुकीसाठीची रणनीती ठरवण्याबद्दल या बैठकीमध्ये चर्चा झाल्याचं बैठकीनंतर देवेंद्र फडणवीस आणि पियुष गोयल यांनी माध्यमांना सांगितलं संपूर्ण आत्मविश्वासान भाजपा विधानसभा की निवक लड़वना है फडणवीस मनाल इस बैठक में हम लोगों ने विशेष रूप से महाराष्ट्र का जो परिणाम आया इस पर विस्तार से चर्चा की महाराष्ट्र में जैसा आप जानते हैं कि केवल 0.3 थ्री परसेंट से महायुति और एमबीए में अंतर है तो कहाँ वोट मिले कहाँ नहीं मिले कहाँ परेशानी हुई कौन सी करेक्टिव एक्शंस लेनी चाहिए ये सारी बातों पर विस्तार से चर्चा हुई उसके साथ साथ आगे में विधानसभा की रणनीति क्या होनी चाहिए उसकी ब्लूप्रिंट पर एक हमने चर्चा की अब जल्दी ही हमारे जो एनडीए पार्टनर्स हैं उनके साथ चर्चा करके महाराष्ट्र की विधानसभा के चुनाव को जीतने की दृष्टि से हम लोग रणनीति तय करेंगे और केंद्रीय बीजेपी पूरी ताकत से हमारे पीछे इस चुनाव में खड़ी है राज्य कुछ संघटनात्मक परिवर्तन होना नहीं अच्छी महिला केन्द्रीय मंत्री पीयूष गोयल चंद्रशेखर बावनकुळे पंकजा मुंडे रावसाहेब दानवे चंद्रकांत पाटील सुधीर मुनगंटीवार आशिष शेलार यांच्यासह महाराष्ट्रातले नेते या बैठकीला उपस्थित होते